कबूतर खाना बना रहा था। तभी कबूतर के घर में पानी खत्म हो जाता है। कबूतर पानी लेने के लिए जाता है। जब कबूतर नल से पानी भर रहा था, तब कबूतर की नज़र प्रेग्नेंट तोता पर पड़ती है, जो प्यास से तड़प रही होती है। कबूतर तुरंत पानी लेकर भागता हुआ जाता है और तोता को पानी पिलाता है। फिर अपने घर ले आता है और तोता के लिए एक बड़ा घोंसला बनाता है। और फिर तोता उसी में अंडे देती है और फिर कुछ दिनों बाद बच्चे निकलते हैं। फिर कबूतर रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।